Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu and a very good afternoon. I am Khadija Zeeshan. I will be briefing you all with AMP introduction. AMP stands for Association of Muslim Professionals Striving for Peace and Progress. We have completed 13 years, alhamdulillah. AMP is a non-profit organization started in the year 2007. Registered in India, USA, UK, and Australia. AMP is a platform for all Muslim professionals and volunteers to share their knowledge, intellect, experience, and skills for the overall development of not just the Muslim community, but the society and nation as a whole in the field of education, employment, and empowerment. AMP has a vision to positively impact lives of 10 million people by 2030, inshallah. AMP's mission is to serve the underprivileged to benefit the society and nation as a whole. AMP's vision is to be a model community which is advanced in education, socially progressive, culturally vibrant, politically influential, and economically dynamic. These are some of the prominent achievements of AMP. The first one is School Development Program, SDP, is a flagship project of AMP. Under the School Development Programs, we conduct skill development lectures and career guidance seminars for students. We also organize teachers training programs and parenting workshops. Next is Employment Assistance Cell. It is one of the core projects of AMP. Under this, we organize job fairs, job drives, employability training programs, and mock interviews in colleges. These initiatives are not limited to Muslims only, but are open to all. Scholarships and self-employment. Scholarships are sponsored for higher education and orphans education. Hundreds of families have been transformed by offering self-employment assistance. We have a resource center, where we have more than 600 career counselors who have counseled more than 2,500 students so far. We also have 50 plus career guidance documents and 1,500 plus career charts have been distributed. Awards and partnerships, 380 plus renowned educationalists connected and awarded. AMP acknowledges and awards outstanding teachers who serve as a role models and mentors to the future generation. AMP has been doing this every year on September 5th, that is on Teachers' Day. Tomorrow we have the felicitation ceremony of AMP's 5th National Award for Excellence in Education 2021 at 7:30 p.m. We have 50 plus partnerships, including state governments and more than 100 partner NGOs. This year on August 15th, AMP introduced its first National Awards for Social Excellence 2021 to honor NGOs and individual change makers for their significant contribution towards nation building. In the year 2020, AMP added another feather to its cap by launching new digital initiatives, which include IndiaZakat.com, the IndiaMentors.com, and AmproverJobs.com. IndiaZakat.com is India's first Zakat crowdfunding platform where Zakat seekers and Zakat givers are unified. Its objective is to support the needy Muslims with causes for education, medical relief, livelihood support, and disaster relief. The IndiaMentors.com is a free mentorship portal for students from different backgrounds to be mentored by experts and professionals of the community. Students have to register at the IndiaMentors.com and they will be allotted a mentor. Next is AmproverJobs.com. It's a free portal to help job seekers connect with the employers. There is a free mega online engineers job fair coming up on 15th of September 2021 from 10 a.m. to 4 p.m. You can check this out on our website. AMP's reach. We have an on-ground presence of more than 140 active chapters in 20 states,
in 16 countries with 6,000 plus active members. We also have an online presence of 1,25,000 plus members and professionals connected on various social media platforms. If you have passion to serve the community, reach out and help people, then this is the platform for you. We would love to welcome you to the AMP family. To join AMP, visit www.ampindia.org/joinAMP. That's it from me. Thank you. Over to you, Umar Bhai. Jazakallah khair, sister Khadija. Thank you so much. And once again, welcome all participants and panelists. Considering the devastation this pandemic has caused, the number of opportunities are rare. So MoMA scholarships are something which is our right, and that can be a blessing in any children education, especially from the student belonging to the minority communities. So today we will discuss what's causing this, the fund allocated by government to be underutilized, the challenges we face, how can we get around those challenges, the documents we need, the process we need to follow, what would be the role of volunteers, especially teachers, in ensuring that all students can get awarded with this scholarship. We have with us Mohammad Ashraf Bhai. He hails from Jharkhand basically. He's an engineer but later founded an NGO in Pune called Pehchan Foundation with the name of working for the development of our community. He's very much into training and guiding students, teachers, and corporates particularly. Over to you, Ashraf Bhai. Assalamu alaikum and very good evening to all of you. Thank you so much. Can you all hear me? Yes. Thank you so much for giving me an opportunity to speak regarding these scholarships. Yes, very good, very good. Okay. Fahad, ma'am, can you please share that screen? See, मेरा नाम मोहम्मद अशरफ है. जैसे कि उमर भाई ने बताया कि एक छोटा सा एनजीओ है मेरा, पहचान फाउंडेशन. अभी पहचान फाउंडेशन जो नेम है आइडेंटिटी, तो जितने भी स्कॉलरशिप्स हैं स्टेट गवर्नमेंट के, नॉन गवर्नमेंट एनजीओ के या फिर किसी कॉरपोरेट के, जितने भी स्कॉलरशिप्स हैं, ये टोटली डिपेंड करता है आपके आइडेंटिटीज पे, आपके पहचान पे. से कुछ स्कॉलरशिप आपका है जो कि स्पेशली वुमेन्स के लिए है, तो फीमेल आपकी एक पहचान है. कुछ स्कॉलरशिप मेल के लिए है, कुछ स्कॉलरशिप अगर आप बहुत गरीब है तो ये आपकी पहचान हो गई, कुछ स्कॉलरशिप अगर आप बहुत इंटेलिजेंट है तो ये आपकी पहचान हो गई. इस तरह की बहुत सारी पहचान है, बहुत सारी आइडेंटिटीज है जिसके बेसिस पर हमें स्कॉलरशिप मिलता है. और चूंकि आज मैं डिस्कस करने वाला हूं मोमा यानी मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स की तरफ से जो स्कॉलरशिप दी जा रही है, मैं उसके बारे में डिस्कस कर रहा हूं. आज मैं कवर करने वाला हूं कि क्या क्या एलिजिबिलिटी है, कौन कौन से लोगों को ये स्कॉलरशिप मिलता है, एंड टीचर्स को क्या करना चाहिए, स्कूल्स को क्या करना चाहिए ताकि वो स्कॉलरशिप अवेल कर सके, गवर्नमेंट में हर साल कितने लोग अप्लाई कर पा रहे स्कॉलरशिप को, अप्लाई कर रहे कितने लोगों का फॉर्म रिजेक्ट हो रहा है, हम हर वो चीज आज डिस्कस करने वाले हैं. तो जैसे पीपीटी हमारा स्टार्ट होता है, हम शुरू करेंगे अपना. नॉर्मली जो आइडेंटिटीज है हमारा रिलीजन बेस्ड, तो यस, हाँ पीपीटी हमारा आ गया, वेरी गुड. अभी देखिए यहां पर जो स्क्रीन नंबर 3 से स्टार्ट कीजिए प्लीज. यस, थैंक यू सो मच. ऑल आइडेंटिटीज कैन नॉट बी चेंज. जैसे हमने कहा ना कि हमारे हर इंसान का कुछ ना कुछ आइडेंटिटी होता है, और हम अपने आइडेंटिटी को कभी कभी चेंज कर सकते हैं, बट सारे आइडेंटिटी हम चेंज नहीं कर सकते. राइट, अगर हम मुस्लिम है हम अपना रिलीजन चेंज नहीं करेंगे, हम अगर महाराष्ट्र से हैं या फिर झारखंड से हैं तो ऑब्वियसली हम झारखंड शिफ्ट करके अपना रीजन चेंज कर सकते हैं. तो हम हर आइडेंटिटी को चेंज नहीं कर सकते हैं, और इसीलिए हम कहते हैं कि जो भी हमारा आइडेंटिटी है हमें उस आइडेंटिटी के लिए लड़ना पड़ेगा, हमें उस आइडेंटिटी को एक्सेप्ट करना पड़ेगा और फेस करना पड़ेगा. जैसे फीमेल, फीमेल एक आइडेंटिटी है जिसको हम चेंज नहीं कर सकते,
और आपको पता है कि इंडिया ही नहीं पूरी दुनिया में ये जो फीमेल आइडेंटिटी है इस पे हमेशा इनको सप्रेस किया जाता है, एंड दिस इज द रीजन कि कहीं भी चाहे वो इंडिया हो चाहे थ्रू आउट द वर्ल्ड सबसे ज्यादा स्कॉलरशिप फीमेल के लिए ही है। इवन जो आज हम मोमा डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे 30% सीट फीमेल के लिए रिजर्व है। ओके तो चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक हम लोग। स्कॉलरशिप, अभी स्कॉलरशिप गवर्नमेंट क्यों देती है ये कॉन्सेप्ट समझ ले तो हमें बच्चों को हेल्प करने में भी मजा आएगा एंड ऑब्वियसली हम अपने बच्चों को भी हेल्प कर पाएंगे एज ए टीचर एज ए वॉलंटियर एज ए स्टूडेंट हम खुद को मदद कर पाएंगे। गवर्नमेंट हमें क्यों स्कॉलरशिप देती है, आपको पता होगा कि किसी भी कम्युनिटी में अमीर और गरीब पे डिफरेंस बहुत बढ़ता जा रहा है और अगर हमारा सोसाइटी अनएजुकेटेड होगा अगर हमारे सोसाइटी में लोग एजुकेटेड नहीं रहेंगे तो कहीं ना कहीं जो लोग एजुकेटेड है वो उन्हें भी जाकर अफेक्ट करने वाले हैं एंड दिस इज द रीजन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर साल सिर्फ मोमा दैट इज मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स और नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के अंदर 1 करोड़ से ज्यादा स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है। गवर्नमेंट ये क्लेम करती है, अभी मैं आपको स्क्रीन शेयर करूंगा जिसमें गवर्नमेंट ने बताया है कि हम कितना स्कॉलरशिप हर साल शेयर कर गवर्नमेंट कितने स्कॉलरशिप है जो हम हर साल बच्चों को देते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे हम लोग। पर फिलहाल हमें ये देखना है कि ये जो नेक्स्ट स्लाइड प्लीज ये जो हमारा टैक्स मनी है जो गवर्नमेंट हमसे डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली ले रही है ये टैक्स मनी गवर्नमेंट हेलो प्लीज शेयर आई मीन स्लाइड चेंज प्लीज। तो ये जो गवर्नमेंट है हमारा कैन यू हियर मी यस वन मोर प्लीज नेक्स्ट यस लिव इट अवे फर्स्ट वन। तो गवर्नमेंट जो हमसे टैक्स कलेक्ट करती है से इट अगर आप 5 रुपए का बिस्किट भी ले रहे हैं तो यू आर पेइंग 1 रुपीज टैक्स ऑन दैट। ओके सो 1 रुपीज टैक्स वेयर द टैक्स गोइंग फॉर आवर एजुकेशन वेयर द टैक्स गोइंग फॉर हेल्थ फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फॉर डिफेंस। तो इन एजुकेशन ओनली अ गवर्नमेंट स्पेंड दिस ईयर 93,000 crore this year. Okay, on health we have different budget. Right now we are only discussing about education. So 93,000 crore का जो budget है we have, उसमें से government हमारा right to education पे खर्च कर रही है, जहाँ हमारे standard first से लेके 9th तक education free है. Then we have scholarships, then we have skill development, and then we have coaching. और ये सारे schemes हमारे सारे schemes जो है, वो हमारे मोमा यानी एनएसपी के अंदर आता है जहां पे गवर्नमेंट ने माइनॉरिटीज के लिए जो फंड अलॉट किया है दैट इज 52,000 crore एंड टुडे वी विल बी डिस्कसिंग ओनली अबाउट दैट 52,000 crore। ओके सो नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। राइट टू एजुकेशन स्कॉलरशिप स्किल डेवलपमेंट एंड कोचिंग। सो द फर्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट स्लाइड द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज स्कॉलरशिप। अभी यहां जब हम स्कॉलरशिप डेफिनेशन को समझ लेंगे तो हमें गवर्नमेंट से स्कॉलरशिप लेना बहुत आसान हो जाएगा। व्हाट इज स्कॉलरशिप? अ ग्रांट और अ पेमेंट मेड टू सपोर्ट अ स्टूडेंट एजुकेशन अवार्डेड ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट रिलीजन सेक्स एकेडमिक नेशनलिटी और अदर अचीवमेंट। अभी ये जो सिस्टम यहाँ पर है कास्ट सिस्टम में स्कॉलरशिप सिर्फ और सिर्फ इंडिया में ही दिया जाता है, दुनिया के और किसी कोने में नहीं है। रिलीजन बेस्ड स्कॉलरशिप अगेन कुछ कंट्रीज में है, सेक्स बेस्ड स्कॉलरशिप पूरी दुनिया में है, एकेडमिक्स सबसे ज्यादा अगर आप यूएस की बात करें यूके की बात करें यहां पर 4-4 crore का स्कॉलरशिप मिलता है बच्चों को, मैक्सिमम 10 lakh से स्टार्ट है और 4 crore तक स्कॉलरशिप है। तो ये स्कॉलरशिप अगेन अपने आप में बहुत बड़ा इंडस्ट्री है अगर बच्चा पढ़ना चाहे रिसर्च करना चाहे एंड ऑब्वियसली नेशनैलिटी एंड अदर अचीवमेंट। अभी आइए मैं थोड़ा सा वो जो टीचर थे इसमें उनको मैं बताना चाहूंगा। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। आप देखिए नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यस अभी जरा यहां पर ध्यान से देखिए आप स्क्रीन में ये जो डेटा है टोटल एप्लीकेशन इन 2019 एंड 2020 का है। इस साल 1 crore 19 lakh लोगों ने अप्लाई किया एंड 91 lakh
स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिला है. सी 91 लाख एक बहुत बड़ा फिगर होता है एंड द अमाउंट इज 26,046 करोड़. इतना फंड गवर्नमेंट सिर्फ एक स्कॉलरशिप में देती है, 91 लाख, इज वेरी क्लोज टू 1 करोड़. उसके बाद अगर आप देखिएगा उस साल क्या हुआ था, इस साल 25% एप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ था. आई एम रिपीटिंग, 25% एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट हुआ था. अभी 25% एप्लीकेशन अगर आप काउंट करेंगे तो इट गोज समवेयर अराउंड 22-23 लाख एप्लीकेशन. ये 22-23 लाख एप्लीकेशन जो रिजेक्ट हो रहा है, इसके पीछे सबसे बड़ी जिम्मेदारी है हम जैसे लोगों की, हम जैसे वॉलंटियर्स की या तो टीचर्स की, क्योंकि बच्चों को उतना नॉलेज नहीं होता है. हमने 5 साल से इससे काम कर रहे हैं और कंटिन्यू हमने नोटिस किया है कि अगर हम बच्चों को फॉर्म फिल कर रहे हैं तो ये फॉर्म रिजेक्शन के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं. सेट अगर बच्चे खुद से फिल कर रहे हैं तो 20-30% रिजेक्शन है. अगर अगर हम जैसे लोग या फिर टीचर्स या वॉलंटियर्स अगर फॉर्म को फिल करें, बच्चों को गाइड करें, तो रिजेक्शन रेट 25% से घटकर 5-4% हो जाता है. सो बीइंग अ टीचर हमें क्या करना चाहिए कि हमें अपने बच्चों को, जो हमारे स्कूल के बच्चे हैं, उनको हेल्प करना चाहिए डॉक्यूमेंटेशन में, उनको हेल्प करना चाहिए फॉर्म को फिल करने में, क्योंकि बहुत छोटे से मिस्टेक से बहुत बड़ा बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है. मैं आपको बहुत छोटा एग्जांपल दे रहा हूँ. सेट के 10th के बाद अगर आप इंजीनियरिंग कर रहे हो तो इंजीनियरिंग में पोस्ट मैट्रिक भी कह सकते हैं, क्योंकि मैट्रिक के बाद है, लेकिन वो मेरिट कम मीन्स में आता है. बहुत सारे बच्चे क्या मिस्टेक करते हैं ना, कि वो जो इंजीनियरिंग कर रहे हैं और मेरिट कम मीन्स की जगह पोस्ट मैट्रिक डाल दिया, तो जैसे उन्होंने पोस्ट मैट्रिक डाल दिया वैसे ही उनका फंड जहां साल पूरे 4 साल में 1,20,000 आने का, वो सिर्फ 12,000-13,000 आता है. मीन्स एक छोटा सा मिस्टेक और 1,10,000 का नुकसान, 1,10,000 का नुकसान स्टूडेंट्स को हो जाता है. ओके तो हमें अपने बच्चों का फॉर्म को भरना है. यहां पर देखिए 25% रिजेक्शन रेशियो 2019 एंड 2020 में है. उसके बाद आप देखिए नेक्स्ट हमारा 2021 का, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, 2021 का देखिए. अभी 2021 में देखिए एप्लीकेशन जो है वो बढ़ गया 119 से 127 लाख. दैट मीन्स 1,27,00,000 लोगों ने अप्लाई किया और यहां पर वेरीफाइड एप्लीकेशन और घट गया, दैट इज 84 लाख. मतलब इस साल जो हमारा वेरिफिकेशन था वो 34% रिजेक्शन आया है. दैट मीन्स 25% से बढ़कर 34-36% तक का रिजेक्शन आया है, क्योंकि इस साल स्कूल बंद थे, हम लोगों ने बच्चों को ज्यादा सपोर्ट नहीं कर पाए. अगेन देखिए बजट जो है वो 24 से 27 करोड़ गवर्नमेंट ने बढ़ाया, बट हमारा क्या हो रहा है यहाँ पर, ऑब्वियसली हमारा यहाँ पर जो है रिजेक्शन रेशियो बढ़ रहा है. तो यहाँ बीइंग अ टीचर, बीइंग ए स्कूल ओनर, हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि हमने बच्चों को फॉर्म फिल करने में कितना सपोर्ट करे, कितना हेल्प करे, ताकि रिजेक्शन रेशियो कम हो जाए. मेरी वीडियो शायद नहीं आ रही है, जरा टेक्निकल टीम चेक कीजिएगा. तो नेक्स्ट स्लाइड, अभी हमने क्या देखा 2021 में 34% एप्लीकेशन गॉट रिजेक्टेड, नंबर वन. नंबर टू हमने क्या नोटिस किया, साउथ इंडिया हैव लो रिजेक्शन रेट. अगर आप साउथ इंडियन स्टेट्स की बात करेंगे तो वहां पर कैसा है कि 84%, 85%, 90% तक वेरिफिकेशन है. बट अगर हम हिंदी स्टेट जैसे झारखंड, बिहार, नॉर्थ स्टेट की बात करें तो वहां पर ये परसेंटेज बहुत ही कम है, से 12-10%, कहीं 30%, कहीं 35%. तो हमें ये जो हिंदी प्रदेश है जिसको हम नॉर्थ इंडियन स्टेट्स बोलते हैं, वहां पर काम करने की ज्यादा जरूरत है, वहां पर स्कूल से उनको काम करने की ज्यादा जरूरत है. वन मोर थिंग, इस साल 43 लाख एप्लीकेशन रिजेक्ट हुए हैं. तो ये बहुत सोचने की बात है कि जहां हम लोग एप्लीकेशन को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं अप्रूवल की, वहां रिजेक्शन बढ़ रहे हैं. तो हमारी बीइंग अ स्कूल, बीइंग अ वॉलंटियर, बीइंग एन एनजीओ, हमारी जिम्मेदारी यहां पर और बढ़ जा रही है. आइए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं, थोड़ा सा और डिटेल में समझेंगे हम. यस, अभी देखिए हमारे पास डिफरेंट स्टेट्स हैं. अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें, महाराष्ट्र की बात करें,
तो यहाँ वेरिफिकेशन रेट काफी अच्छा है, 72-69, केरला की बात करें बहुत अच्छा है 74, कर्नाटका की बात करें तो और भी अच्छा है 83%, और अब झारखंड देखिए 10%, वेस्ट बंगाल काफी नीचे है। तो ये सारे जो स्टेट्स हैं जहाँ पर लोग बहुत कम काम कर रहे हैं ऑलरेडी, यहाँ बहुत मुश्किल से लोगों को स्कॉलरशिप मिल रहा है। तो आते अपने स्कीम पर, जो मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स की तरफ से स्कीम है, क्या क्या है? पहला हमारा प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक एंड मेरिट कमीन, और आज हम लोग इसी तीन स्कीम पे फोकस करेंगे। प्री मैट्रिक क्या है हमारा, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। प्री मैट्रिक मीन्स वैसे स्कॉलरशिप जो स्टैंडर्ड फर्स्ट से लेकर के 10 तक है, स्टैंडर्ड फर्स्ट से लेकर 10 तक हमारा प्री मैट्रिक हो गया। यहाँ पर एक चीजों का ध्यान देना है कि 30% सीट जो है वो रिजर्व है गर्ल्स के लिए, मतलब अगर गर्ल्स ने अप्लाई किया 30% के लिए रिजर्व है। अभी ऐसा नहीं कि सिर्फ 30%, 30% से ऊपर भी गर्ल्स को मिलेगा, बट दिस 30% इज रिजर्व। दूसरी बात, ऑल गवर्नमेंट एंड प्राइवेट स्कूल्स कैन अप्लाई। यहाँ बहुत सारे लोग क्वेश्चन करते हैं प्राइवेट कॉलेज अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, ये गवर्नमेंट स्कूल अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। ऑल गवर्नमेंट एंड प्राइवेट स्कूल कैन अप्लाई टू दिस प्री मैट्रिक। ये अभी नेक्स्ट स्लाइड में चेक करते हैं प्री मैट्रिक में कितने पैसे मिलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यस, यह ध्यान दीजिएगा, प्री मैट्रिक में अगर हम ध्यान दें तो रेट ऑफ स्कॉलरशिप जो है वो हमारा है एडमिशन फीस स्टैंडर्ड 6 से लेकर 10 तक 500 पर एनम, उसके बाद 350 पर मंथ दिया जाता है 10 मंथ तक। तो ओवरऑल अगर हम कैलकुलेट करेंगे 1000 रुपीज पर मंथ फॉर डे स्कॉलर एंड 6000 फॉर हॉस्टलर्स, तो अगर इसको ओवरऑल कैलकुलेट कीजिएगा तो जो लोग हॉस्टलर्स हैं उनको ओवरऑल साल में 10,000 रुपीज मिलता है हॉस्टलर्स को, और जो लोग डे स्कॉलर हैं उनको 5,000 रुपीज। तो यहाँ पर स्टैंडर्ड 6 से लेकर के 10 तक 5,000 से लेकर 10,000 तक स्कॉलरशिप है, डिपेंड करता है कि आप डे स्कॉलर है या फिर हॉस्टलर है। डे स्कॉलर मीन जो अपने घर पे है, घरों पर है, स्कूल जा रहे हैं, एंड हॉस्टलर मीन ऑब्वियसली कोई हॉस्टल में रह रहा है। अगर तो 5,000 से लेकर 10,000 तक का ये है, किसके लिए? प्री मैट्रिक फर्स्ट से लेकर के 10 तक, 1-5 गवर्नमेंट, फर्स्ट टू स्टैंडर्ड 5 तक गवर्नमेंट थोड़ा कम पैसा देता है, एंड ऑब्वियसली वो भी थोड़ा कम है कोई बात नहीं, बट 6 और 10 में हम लोग ज्यादा फोकस कर सकते हैं क्योंकि यहाँ हमें 5,000 से लेकर के 10,000 तक का स्कॉलरशिप मिल रहा है, चाहे वो 6th में हो, 7th में हो, 8th में हो, 9th में हो या फिर 10th में हो। आइए पोस्ट मैट्रिक देखते हैं, नेक्स्ट स्लाइड। ये जो पोस्ट मैट्रिक है ना, ये हमारा 10th के बाद, दैट मीन्स आफ्टर 10th, फॉर टेक्निकल, फॉर नॉन टेक्निकल एंड नॉन प्रोफेशनल। आई एम रिपीटिंग, फॉर नॉन टेक्निकल एंड नॉन प्रोफेशनल। ओके, अभी नॉन टेक्निकल नॉन प्रोफेशनल कोर्सेज क्या है, जैसे हमारा बीकॉम हो गया, बीएससी हो गया, ये सब हमारे नॉन टेक्निकल नॉन प्रोफेशनल कोर्सेज है। दूसरी बात देखिए आप कि डिप्लोमा एंड आईटीआई, यस, डिप्लोमा एंड आईटीआई। अभी डिप्लोमा क्या है? डिप्लोमा आपको पता है बहुत सारे लोग डिप्लोमा कोर्स करते हैं, बहुत सारे लोग आईटीआई में भी है, बहुत सारे लोग वोकेशनल ट्रेनिंग करते हैं, वोकेशनल कोर्स करते हैं। तो ये सारे कोर्सेज जो है, एक मिनट जरा होल्ड कीजिएगा प्लीज। हाँ, ये सारे जो कोर्सेज है ये सब हमें पोस्ट मैट्रिक में लाता है, और पोस्ट मैट्रिक में कितने पैसे मिलते हैं जरा वो डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट स्लाइड। यस, एडमिशन एंड ट्यूशन फीस ये दोनों मिला करके हमें देखिए 7,000 पर एनएम मिलता है, सब्जेक्टेड टू एक्चुअल फीस। अभी यहाँ पर ये समझना बहुत जरूरी है, बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं कि सर मेरा फीस जो है वो 3,000 है, तो अगर मेरा फीस 3,000 है तो मुझे 700 मिलेगा क्या, 7,000? तो नहीं, जो आपका ये है, क्या बोलते हैं, जो आपका एक्चुअल फीस है, जो भी आपका, वो एक्चुअल फीस में ही आपको जो है अमाउंट मिलेगा। सेट अगर आपका फीस 3,000 है तो 3,000 ही आपको मिलेगा, इससे ज्यादा आपको नहीं मिलेगा। अगर आपका फीस 4,000 है तो 4,000 मिलेगा, अगर आपका फीस 7,000 तो 7,000 मिलेगा, अगर आपका फीस 8,000 है तो 7,000 ही मिलेगा। तो अगेन आई एम रिपीटिंग, एडमिशन एंड ट्यूशन फीस 11th 12th के लिए है 7,000,
उसके बाद जो लोग यूजी और पीजी कोर्सेज में हैं उसके लिए है 3000 पर एनम। हाँ, उसके साथ आपको पर मंथ एक अलाउंस मिलता है, अगर आप हॉस्टलर है तो 380 और अगर आप हॉस्टलर नहीं है तो 230 पर मंथ। ओवरऑल मिलाकर ये 10th और 12th को 10,000 से लेकर के 12,000 तक का अमाउंट हो जाता है 12th के लिए, 11th और 12th के लिए। और जो आपके टेक्निकल प्रोफेशनल कोर्सेज में है उनको 12,000 से 15,000 के आसपास इनको मिलता है। तो ये रहा हमारा पोस्ट मैट्रिक। अब आइए जरा मेरिट का मींस देखते हैं। मेरिट का मींस अभी क्या है? मेरिट का मींस वैसे लोगों के लिए है, नेक्स्ट स्लाइड, वैसे लोगों के लिए जो पोस्ट मैट्रिक में तो है बट टेक्निकल एंड प्रोफेशनल कोर्सेज में। टेक्निकल एंड प्रोफेशनल कोर्सेज कौन कौन सा है हमारा? जैसे इंजीनियरिंग है, हमारा MBBS है, हमारा लॉ है, MBA है, MCA है। यहाँ पर गवर्नमेंट डायरेक्टली आपको स्कॉलरशिप अप टू 30,000 देती है। 30,000 मीन्स अगर आप डे स्कॉलर हैं तो 25,000, अगर आप हॉस्टलर हैं तो 30,000। ये फिक्स है। अगेन कैप, आपका फीस कितना है, मतलब अगर आपका फीस 30,000 से कम है तो आपको 30,000 से कम ही मिलेगा। अगर आपका सेट आपका फीस 20,000 रुपीज है तो 20,000 फीस मिल जाएगा आपको एंड 10,000 हॉस्टल का चार्ज मिलेगा। अगर आपका फीस 25,000 है तो 20,000 फीस मिलेगा, बाकी हॉस्टल के चार्जेस अलाउंस मिला के 25,000 मिलेगा आपको। तो ये डिपेंड करता आपका फीस कितना है, दिस इज द मैक्सिमम। और अगर 30 से ज्यादा फीस है तो आपको 30,000 मिलता है और बहुत ही आराम से मिलता है। रिपीटिंग, ये स्कॉलरशिप को लेना बहुत ही आसान है कंपेयर टू एनी स्कॉलरशिप, क्योंकि आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह बहुत कम है। मैं नेक्स्ट अभी आता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सो नेक्स्ट स्लाइड, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अभी बताइए इसके लिए कौन कौन एलिजिबल है। नंबर वन, 6 नोटिफाइड माइनॉरिटी कम्युनिटी। कौन कौन है 6 नोटिफाइड माइनॉरिटी कम्युनिटी? वी हैव मुस्लिम्स, वी हैव सिख, वी हैव बुद्धिस्ट, जैन, पारसीज एंड क्रिश्चियन। अगर आप इस 6 माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हैं। नंबर टू, लास्ट ईयर मार्क्स शुड बी मोर देन 50%। आप जो भी एग्जाम दिए हो लास्ट ईयर में, आपके पास आपका मार्कशीट होना चाहिए और उस मार्कशीट पे जो आपका परसेंटेज है दैट शुड बी मोर देन 50%, और इसमें कोई भी एलिजिबिलिटी नहीं है। तीसरा है, यू शुड बी इंडियन नेशनल, आपकी नेशनैलिटी इंडियन होनी चाहिए, और आपका एनुअल इनकम जो है यहाँ पर दिया है 1,00,000, 2,00,000 एंड 2.5 लाख। 1 लाख किसके लिए? जो प्री मैट्रिक के लिए है। सो फॉर प्री मैट्रिक द इनकम लिमिट इज 1 लाख, फॉर पोस्ट मैट्रिक वी हैव 2 लाख एंड फॉर मेरिट कम मींस वी हैव 2.5 लाख। तो यहाँ पर बहुत लोग कंफ्यूजन होता है कितना अमाउंट रहेगा। आप कोशिश कीजिए कि जितना कम बना सके, जितना कम दिखा सके आप, उतना ही आपके स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस ज्यादा है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अभी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगते हैं। डॉक्यूमेंट्स में देखिए, ध्यान दीजिएगा, डॉक्यूमेंट्स में क्या है हमारा। सबसे पहला है आधार कार्ड। अभी ये आधार कार्ड में, जब भी आप आधार कार्ड को प्रेजेंट करेंगे, आधार कार्ड में एक मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होता है। हमने पिछले 5 सालों में क्या नोटिस किया है कि ये जो मिडिल क्लास या फिर लोअर क्लास के जो लोग होते हैं ना, ये लोग अपना मोबाइल नंबर बहुत फ्रिक्वेंटली चेंज करते हैं। अभी कोई नंबर चेंज कर दिया, 6 महीने बाद फिर से नंबर चेंज कर दिया। तो आपका जो मोबाइल नंबर है और जो आधार कार्ड है, कोशिश कीजिए कि जो आधार कार्ड से लिंक है उस नंबर को चेंज ना करें। एमरजेंसी में इन केस वो नंबर का कुछ चेंज करना पड़ रहा है तो आधार कार्ड में जाकर अपलोड करना बहुत जरूरी है, वरना मैक्सिमम फॉर्म का जो रिजेक्शन होता है वो जस्ट बिकॉज ऑफ आधार कार्ड एंड मोबाइल नंबर लिंक नहीं है। तो आप गवर्नमेंट के स्कॉलरशिप ही नहीं, ऐसे बहुत सारे स्कीम्स है जिसके लिए आप एलिजिबल नहीं है। नो, नेक्स्ट इज लास्ट ईयर मार्कशीट। जैसे फिर मैंने आपको बताया कि अगर आप 12th में हैं तो आपको 11th का मार्कशीट लगेगा, अगर आप फर्स्ट ईयर में चले गए तो आपको 12th का मार्कशीट लगेगा, अगर आप सेकेंड ईयर में चले गए आपको फर्स्ट ईयर का मार्कशीट लगेगा। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने लास्ट ईयर के मार्कशीट को अपलोड करें एंड योर मार्क्स शुड बी मोर देन 50% तो ही आप एलिजिबल होंगे। अभी कैसा होता है कि सेट आप 9th में हो, 9th में आपने स्कॉलरशिप भरा, आपका मार्क्स 50% से ज्यादा था, आपको स्कॉलरशिप मिल गया। 10th में आपका जो मार्क्स था 50% से कम हो गया, अभी कम हो गया तो 11th में आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, रिन्यू नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने 11th में फिर से 50% से मार्क्स ज्यादा ले आया
तो आप 12th में फिर से अप्लाई कर पाएंगे। तो आपको जिस साल स्कॉलरशिप लाना है पाना है, एक साल पहले आपको कम से कम 50% तो लाना पड़ेगा। नेक्स्ट वी हैव इनकम सर्टिफिकेट। इनकम सर्टिफिकेट बताता है कि आपका एनुअल फैमिली इनकम कैसा है, कितना है। बहुत सारे ऑनलाइन साइट्स हैं जो आजकल आराम से बन जा रहा है, 30 रुपए 10 रुपए फीस होता है उसका। नेक्स्ट इज सेल्फ डिक्लेरेशन माइनॉरिटी सर्टिफिकेट। ये सर्टिफिकेट हम लोग खुद से प्रोवाइड करते हैं, एक प्रिंट आउट होता है, आपको वो प्रिंट लेना है और प्रिंट लेकर के सिंपल क्या करना है, आपको फॉर्म भरना है और खुद से अटेस्ट करना है। मैंने अगेन मैं अपने हर प्रोग्राम में बोलता हूँ कि जिन जिन लोगों को भी सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट चाहिए हमारे पास में है, हमारा मोबाइल नंबर है 9921621989। यहाँ पर जाके आप सिर्फ SMS कीजिए माइनॉरिटी सर्टिफिकेट, हम आपको वो सर्टिफिकेट दे देंगे। अगेन रिपीटिंग माई नंबर 9921621989। इस पे जाना है, सिर्फ माइनॉरिटी सर्टिफिकेट आपको बताना है, मैं आपको शेयर कर दूंगा। उसके बाद बैंक पासबुक, जिसमें बैंक पासबुक में आपका IFSC कोड मेंशन होना चाहिए। अभी बैंक पासबुक में बहुत सारे लोग कंफ्यूजन होता है कि पेरेंट्स का या खुद का। अगर आपका एज 18 ईयर से कम है तो आप पेरेंट्स के अकाउंट में मंगा सकते हैं अपने स्कॉलरशिप अमाउंट को। अगर आपका एज 18 ईयर से ज्यादा है तो फिर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको बैंक अकाउंट खुलवाना पड़ेगा। वी हैव बैंक ऑफ बड़ौदा, वी हैव SBI। बैंक ऑफ बड़ौदा में जीरो अकाउंट भी खुल रहा है आजकल, SBI है, HDFC है, आप किसी भी अच्छे बैंक में बैंक अकाउंट में अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। एंड यू नीड अ फोटो, फोटो हो गया, दैट्स इट। इतना डॉक्यूमेंट आप कर लीजिएगा। डोमिसाइल मैंने शायद स्किप कर गया। डोमिसाइल का मतलब होता है आपका रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट, आप किस स्टेट से बिलोंग करते हो। क्योंकि क्या होता है ना, मोस्ट ऑफ द टाइम अगर कोई स्टूडेंट झारखंड से है, कोई स्टूडेंट बिहार से है, कोई स्टूडेंट कहीं और से है, और अगर वो महाराष्ट्र में पढ़ रहा है, अगर वो गुजरात में पढ़ रहा है, तो वो कंफ्यूज हो जाता है कि स्कॉलरशिप कहाँ से मिलेगा। आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट जहाँ है आपको स्कॉलरशिप वहीं से मिलेगा, इतना समझ जाइए। अगर आप झारखंड से है तो झारखंड गवर्नमेंट आपको डोमिसाइल प्रोवाइड करेगी और स्कॉलरशिप भी झारखंड गवर्नमेंट ही प्रोवाइड करेगी। अगर आप महाराष्ट्र से हो, उत्तर प्रदेश में पढ़ने गए हो, तो आपको क्या करना है कि महाराष्ट्र के ही डोमिसाइल शो करना है और आपको स्कॉलरशिप महाराष्ट्र गवर्नमेंट ही देगी। तो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट क्या करेगी, वो कुछ नहीं करेगी, पर जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हो वो कॉलेज आपको एक बोनाफाइड लिख कर देगा कि ये स्टूडेंट झारखंड से बिलोंग करता है। तो यहाँ पर भी अगर किसी को डाउट है तो अगेन फारूक भाई ने मेरा नंबर शेयर किया है, आप लोग नंबर से मुझे कभी भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैं आपको ऐसे जितने भी क्वेरीज हैं, मैं सारे स्कूल्स को कह रहा हूँ आप AMP के टीम से जुड़िए। उसके अलावा आपके पास हमारा नंबर भी है, हम लोग एज ए टीम मेंबर ही काम कर रहे हैं। स्कूल रिलेटेड, डॉक्यूमेंट रिलेटेड आप कोई भी फोन कर सकते हैं, मैं आपको हमेशा गाइड करूंगा। नाउ नेक्स्ट हमारा डॉक्यूमेंट हो गया, अभी सिलेक्शन प्रोसीजर जो समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब हम सिलेक्शन प्रोसीजर समझेंगे तो हमें स्कॉलरशिप दिलवाने में अपने बच्चों को और आसानी होगी। नंबर वन क्या है सिलेक्शन प्रोसीजर में, कि जो प्री मैट्रिक होता है उसमें गवर्नमेंट ये चेक करती है कि किसका इनकम सबसे कम है। अभी इनकम मतलब अगर किसी का इनकम 20,000 है एनुअली और किसी का 80,000 है, तो ऑब्वियसली प्रेफरेंस मिलेगा जिसका एनुअल इनकम 20,000 है। बट दिस इज ओनली फॉर प्री मैट्रिक, ओके, फर्स्ट से लेके 10th तक। नाउ नेक्स्ट इज पोस्ट मैट्रिक। पोस्ट मैट्रिक में गवर्नमेंट या MoMA ये देखते हैं किसके मार्क्स ज्यादा है। यहाँ पर इनकम से काम नहीं चलता, यहाँ पर चेक करते हैं कि मार्क्स किसके ज्यादा है। अगर किसी दो बच्चे को देना है, एक का मार्क्स 51% और एक का मार्क्स 60%, तो 60% वाले को ज्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो पोस्ट मैट्रिक वाले ध्यान रखें, आपके लिए हाई मार्क्स ज्यादा माने रखता है। नंबर थ्री MCM, दैट इज मेरिट कम मींस। अभी मेरिट कम मींस वालों के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, किसको ज्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, तो वैसे लोगों को प्रेफरेंस दिया जाएगा जो लोग आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देकर आए हैं। अभी क्या होता है ना, बहुत सारे लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देकर आते हैं, बहुत सारे लोग डोनेशन देकर आते हैं। तो यहाँ पर जो लोग डोनेशन देकर आते हैं, एग्जाम्स नहीं दिए होते हैं, उनको प्रेफरेंस थोड़ा कम मिलता है। जो लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आते हैं उनको प्रेफरेंस ज्यादा दिया जाता है। अगेन इसमें भी 30% सीट रिजर्व है गर्ल्स के लिए, सारे स्कीम्स में, प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक, मेरिट कम में 30% सीट गर्ल्स के लिए तो रिजर्व है ही। ऑब्वियसली जितना भी अप्लाई कर सकती है, पर इतना तो मिलेगा ही उनको। नंबर टू,
डिस्ट्रीब्यूटेड अकॉर्डिंग टू परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखिएगा। सेट के माइनॉरिटीज में 6 नोटिफाइड माइनॉरिटीज है, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, जैन, बुद्धिस्ट एंड पारसी। अभी इसमें सबसे बड़ा पॉपुलेशन जो है वो है मुस्लिम्स का, अराउंड 80%। तो ये जो स्कॉलरशिप का जो फंड है वो 80% मुस्लिम्स में ही डिस्ट्रीब्यूट करना है, जो फंड होता है मुस्लिम्स में डिस्ट्रीब्यूट करना होता है। सेट के महाराष्ट्र में मुस्लिम्स को फंड कम मिला क्योंकि वहां बच्चों ने कम अप्लाई किया, तो वो फंड गुजरात में शिफ्ट हो जाएगा, वो फंड जहां पे ज्यादा डिमांड है वहां शिफ्ट हो जाएगा। लेकिन जिसका जितना पॉपुलेशन है, जिसकी जितनी आबादी है, जिस कम्युनिटी की, उसे उतना परसेंट का ही स्कॉलरशिप दिया जाएगा। तो ये था हमारा सिलेक्शन प्रोसीजर का। कोई डाउट होगा तो ये क्वेश्चन सेशन है, हम लोग उसमें क्वेश्चन लेंगे। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट अब आते हैं हमारे स्कूल्स पर, क्योंकि प्रोग्राम ज्यादातर फोकस किया गया है स्कूल वालों के लिए। तो अभी मेरा जो 5 साल का एक्सपीरियंस है, मैं शेयर करूंगा कि क्या क्या चैलेंजेस हमने फेस किया। जैसे मोस्ट ऑफ द स्कूल्स डोंट नो अबाउट द स्कीम। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि स्कूल जो है इस स्कीम के बारे में जानते ही नहीं है, ज्यादातर स्कूल नहीं जानते हैं। इवन पुणे के जो बड़े बड़े कॉलेजेस हैं, जो शायद पूरे हिंदुस्तान जिनका नाम जान रहा है, उन कॉलेज के जो हेड है, बड़े बड़े लोग हैं, वो भी इस स्कीम के बारे में नहीं जान रहे हैं। तो आई एम श्योर कि बाकी जगह पे क्या हाल होगा, लोगों को क्या लगता है कि मौलाना आजाद हो गया या फिर दूसरे भी और मुस्लिम से स्कीम, उनको लगता है कि ये मोमा वही स्कीम में से है, वो सब स्कीम में ऑब्वियसली ज्यादा लोग अप्लाई करते हैं, कम लोग स्कॉलरशिप मिलता है। पर यहाँ मोमा में स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस बहुत ज्यादा है कंपेयर टू एनी अदर स्कॉलरशिप, यहाँ मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं। दूसरी बात, डॉक्यूमेंटेशन जो है वो बहुत डिफिकल्ट है। अगर आप डॉक्यूमेंटेशन लोगों को ठीक करने बैठो तो यू विल रियलाइज कि 80% लोगों को डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम है। तो अगेन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ऑब्वियसली अगर आप एक स्कूल हो, आप एक टीचर हो, तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि वो जो बच्चे आ रहे हैं आपके पास, उनका डॉक्यूमेंट्स को कैसे ठीक किया जाए। डॉक्यूमेंटेशन सिर्फ स्कॉलरशिप के लिए नहीं है, डॉक्यूमेंटेशन आप कोई भी स्कीम गवर्नमेंट का लेना चाह रहे हो, आप कुछ भी गवर्नमेंट की कोई स्कीम अप्लाई करना चाह रहे हो, तो वहां पर ये बहुत जरूरी है कि हम बच्चों के डॉक्यूमेंट को ठीक करें। एंड ऑब्वियसली जैसे मैंने आपको बताया कि हम इस देश के सिटीजन हैं, हम इंडिया के सिटीजन हैं, तो इंडिया के जितने भी स्कीम्स हैं हम उसके लिए एलिजिबल हैं। लेकिन हम कैसे प्रूफ करेंगे कि हम इंडिया के सिटीजन हैं? डॉक्यूमेंटेशन इज द ओनली प्रूफ। तो अगर आप गवर्नमेंट के किसी भी स्कीम्स को अप्लाई करना चाह रहे हैं, गवर्नमेंट से किसी भी स्कीम को लेना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले खुद का, अपने स्टूडेंट्स का, अपने बच्चों का डॉक्यूमेंटेशन को ठीक करिए, उसके नाम को ठीक करिए, कुछ एरर है तो ठीक करिए, बैंक में अकाउंट खुलवाइए, तभी आप किसी भी स्कीम के लिए एलिजिबल होंगे, और अगर नहीं तो प्रॉब्लम है फिर आपको। नेक्स्ट चैलेंजेस जो हमने फेस किया है वो है, स्लाइड चेंज कीजिए प्लीज, जो नेक्स्ट हमने फेस किया है वो है हमारा ट्रेनिंग रिक्वायर्ड टू द स्कूल। स्लाइड चेंज कीजिएगा प्लीज। यस, ट्रेनिंग रिक्वायर्ड टू द स्कूल। अभी स्कूल्स को ट्रेनिंग की बहुत जरूरत है क्योंकि ऑब्वियसली गवर्नमेंट जो है हर स्टेट में जाकर ट्रेनिंग नहीं देती है, यहाँ महाराष्ट्र में भी ट्रेनिंग होती है, बहुत सारे स्कूल से छोटे स्कूल, बड़े स्कूल वहां पर ट्रेनिंग नहीं देती है। और आई एम वेरी थैंकफुल टू AMP जिन्होंने ये जिम्मा उठाया है कि ये स्कूल को ट्रेनिंग देंगे, दूर दूर तक गाँव में जाके, शहरों में जाके स्कूल को ट्रेनिंग देंगे और दे रहे हैं माशाल्लाह। सो वेरी थैंकफुल, AMP इसके लिए बहुत अच्छा काम कर रहा है। दूसरा चैलेंज जो हमने फेस किया है वो है मेनी स्कूल्स और कॉलेज डोंट हैव देयर डायस एंड AISC नंबर। मतलब क्वेश्चन इज व्हाट इज डायस नंबर। अभी डायस नंबर, हर स्कूल का अपना एक रजिस्ट्रेशन नंबर होता है जो उसके डिस्ट्रिक्ट में होता है, जिसे हम कहते हैं डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन सिस्टम फॉर एजुकेशन। अभी जितने भी स्कूल से उनको जाकर डिस्ट्रिक्ट में रजिस्टर करना पड़ता है, एक डायस नंबर होता है जिसको यूडायस नंबर भी कहते हैं, यूनिफाइड डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन सिस्टम फॉर एजुकेशन। उसके बाद एक कोड होता है AISHE। अब ये कोड कहते हैं हम ऑल इंडिया सर्वे ऑफ हायर एजुकेशन। ये कोड जनरली किसी कॉलेज को मिलता है, डायस किसे मिलता है स्कूल को, AISHE किसे मिलता है कॉलेजेस को। वी हैव मोर कोड्स लाइक NCVT, SCVT, हम इसको आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या है कि स्कूल को बताना है कि डायस कोड क्या है, वो डायस कोड को लेना है और खुद को रजिस्टर करना है एज ए स्कूल।
एनएसपी में, जब तक आप खुद को रजिस्टर नहीं करेंगे एज ए स्कूल, आपका कोई भी बच्चा स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल नहीं होगा। स्कॉलरशिप एनएसपी एक पोर्टल है जहां पहले स्कूल को रजिस्टर करता है, फिर बच्चे खुद को रजिस्टर करते हैं, बच्चे अपना फॉर्म अपलोड करते हैं, स्कूल उसको वेरीफाई करता है और आगे प्रोसीड करता है। तो आप सबसे पहले क्या कीजिए कि डायस नंबर लीजिए और खुद को जो है रजिस्टर कीजिए। आगे हम डिस्कस करेंगे कैसे रजिस्टर करना है। नेक्स्ट, बहुत सारे स्कूल या कॉलेजेस हमने ये नोटिस किया है कि दे डोंट वांट टू हेल्प चिल्ड्रन। हमारे सोसाइटी में एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि कोई भी स्कूल अगर कोई बच्चे के हेल्प के लिए मांगता है कि मुझे बच्चों का कॉलेज चाहिए, तो कोई भी अपने बैंक अकाउंट से डोनेशन दे देता है। हमें अपने फंड को थोड़ा सा रोकना है, ज्यादातर कोशिश करना है कि पहले हम गवर्नमेंट के फंड्स को कैसे बच्चों तक पहुंचा सके, और जब इन स्कूल्स को आसानी से पैसे मिल जाते हैं किसी न किसी डोनर से, तो फिर ये लोग क्या करते हैं कि दूसरे बच्चों को या फिर इस तरह के स्कीम्स पर लोग फोकस ही नहीं करते। तो हमें इस स्कूल को बताना है, उनको कंपेल करना है। इवन जो यहाँ पर स्कूल्स के लोग हैं, हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि पहले आप कोशिश कीजिए कि गवर्नमेंट के स्कीम्स को ले और उसके बाद ही किसी डोनर्स के पास जाइए। नाउ नेक्स्ट स्लाइड। हाउ टू एग्जीक्यूट, अभी ये हमें कैसे स्कूल तक पहुंचे। सबसे पहला हमने प्लान किया है कि हम जो अभी हमारा वेबिनार चल रहा है या सेमिनार हो या प्रेजेंटेशन हो, हम इस तरह का सेमिनार वेबिनार माइनॉरिटीज के जितने भी स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं या फिर ऐसे स्कूल कॉलेज जहां माइनॉरिटीज के बच्चे पढ़ते हैं, हम वहां तक पहुंचेंगे, उनको सेमिनार देंगे, उनको वेबिनार देंगे और उनको समझाएंगे इस प्रोग्राम के बारे में। नेक्स्ट, जो भी स्कूल्स है वहां पर जो माइनॉरिटीज है, चाहे किसी भी कम्युनिटी को हो, उनका एक डेटाबेस कलेक्ट करना है और डेटाबेस कलेक्ट करने के बाद उनको रेगुलर मैसेज करना है टाइम टू टाइम। हमें स्कूल में जाना है, स्कूल में जाकर के माइनॉरिटी डेटाबेस कलेक्ट करना है और उनको रेगुलर मैसेज करना है, फोन करना है उनके डॉक्यूमेंटेशन के लिए, डॉक्यूमेंटेशन रेडी हुआ या नहीं, फॉर्म आ गया है, अपडेट डेट आ गया है, फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि जितना जल्दी हम फॉर्म भरेंगे स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस उतना ज्यादा होता है। तीसरा, हमें क्या करना है, एनकरेज करना है स्कूल को, कॉलेज को, ताकि आप डायस नंबर ले और स्टूडेंट्स को उनके डॉक्यूमेंटेशन में हेल्प करना है। अगेन मैं बता रहा हूँ कि डॉक्यूमेंटेशन में हेल्प करने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी स्कूल की है, स्कूल डिपार्टमेंट की है। देखिए, डॉक्यूमेंटेशन जरूरी नहीं कि आप हर साल बना रहे हो, डॉक्यूमेंटेशन लाइफ टाइम में सिर्फ एक ही बार बनता है। सिर्फ कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो हर साल चेंज होते हैं, दैट इज इनकम सर्टिफिकेट। वरना अगर आपने एवरी इंडिविजुअल स्टूडेंट का एक फाइल बना लिया सारे डॉक्यूमेंट्स का, आपने बहुत बड़ा काम किया अपने कम्युनिटी के लिए, अपने स्टूडेंट्स के लिए, अपने बच्चों के लिए। तो नेक्स्ट स्लाइड, स्टेप वाइज एग्जीक्यूशन। सबसे पहला स्कूल्स के लिए कि आप खुद को रजिस्टर कीजिए एनएसपी पे। उसके लिए आपको कुछ भी नहीं चाहिए, आपको क्या करना होगा, एक डायस नंबर अगर आपके पास में है तो वेरी गुड, या फिर डायस नंबर अप्लाई कीजिए और जाकर के अपने डायस नंबर अप्लाई कीजिए जाकर के अपने जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर है, जिसे हम कहते हैं नोडल ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट लेवल के, वहां जाके खुद को रजिस्टर कीजिए। दूसरी बात, दूसरा स्टेप, अपने टीचर को ट्रेन कीजिए, जो क्लास टीचर है उनको भी ट्रेन कीजिए, साथ में अपने INO को भी ट्रेन कीजिए। INO मीन्स इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर। अभी यहाँ पर बहुत लोग कॉन्सेप्ट होता है कि ये होता कौन है इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर। चाहे तो स्कूल के ओनर या कोई भी एक इंटेलिजेंट टीचर आपके स्कूल में जो ज्यादा कैपेबल हैं, आप उनको INO बना सकते हैं। कोई भी असाइन कर सकता है किसी भी टीचर को INO। वो टीचर का काम होगा स्कॉलरशिप को देखना हर जगह कि बच्चा फॉर्म भर रहा नहीं भर रहा, बच्चे ने फॉर्म भर लिया, उस फॉर्म को वेरीफाई करना और डिस्ट्रिक्ट लेवल तक पहुंचाना। तो टीचर को, INO को, दोनों को ट्रेन करना, और इसके लिए AMP ने जिम्मेदारी उठाई है। इंशाल्लाह हम लोग जितने भी टीचर, जो भी स्कूल हमें कहता है कि उन्हें उनके टीचर को ट्रेन करना है, उनके INO को ट्रेन करना है, हम लोग उनको ट्रेनिंग देंगे। दूसरा, अवेयरनेस फॉर द स्टूडेंट्स। अवेयरनेस स्टूडेंट्स के लिए बहुत जरूरी है। जितने भी स्कॉलरशिप आते हैं, हमें एक स्कॉलरशिप डिपार्टमेंट हर स्कूल में बनाना चाहिए जहां हम स्टूडेंट्स को अवेयर करवा सके इच एंड एवरीथिंग। ये स्कॉलरशिप फॉर गर्ल्स, स्कॉलरशिप फॉर वुमेन, स्कॉलरशिप फॉर गुड मार्क्स, इच एंड एवरीथिंग, एंड रेगुलर फॉलो अप बाय INO। एक बार फॉर्म भर गया ना, तो बहुत लोग सोचते चलो हमारा काम हो गया। नहीं,
जो INO है, जो इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर है, उसको रेगुलर फॉलोअप लेना है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, मिनिस्ट्री लेवल पर, कि हमारे बच्चों का क्या हुआ। अगर आप फॉलोअप लेंगे तो आपके बच्चों का स्कॉलरशिप रिजेक्ट करना बहुत मुश्किल होगा गवर्नमेंट के लिए भी। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो जैसा मैंने कहा कि स्कूल को रजिस्टर करना है NSP में, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कैसे रजिस्टर करें कुछ, हाउ स्कूल कैन रजिस्टर। अभी देखिए अगेन जैसे मैंने आपको बोला कि एक वैलिड आपके पास स्कूल कैन रजिस्टर, सबसे पहले आपको अपना डायस नंबर लेना है, AISHE नंबर लेना है, अगर आप कोई वोकेशनल ट्रेनिंग चला रहे हो तो आपको NCVT नंबर लेना होगा, SCVT नंबर लेना होगा। नाउ NCVT देखिए बहुत सिंपल है, डरने वाली बात नहीं, स्टेट काउंसिल ऑफ वोकेशनल ट्रेनिंग एक कोड होता है। NCVT क्या होता है, नेशनल काउंसिल ऑफ वोकेशनल ट्रेनिंग। तो अगर आप वोकेशनल ट्रेनिंग चला रहे हो स्टेट लेवल का तो SCVT लो, अगर आप वोकेशनल ट्रेनिंग नेशनल लेवल चला रहे हो तो NCVT लो। डायस कोड स्कूल के लिए, AISHE कोड अगेन कॉलेज के लिए। तो ये सारी चीजों को लेना है और लेने के बाद आप NSP में जाइएगा, वहां पर सर्विस सेक्टर में जाने का है और वहां पर जाकर खुद को रजिस्टर करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है उसमें दिया हुआ, आप देख लीजिएगा। तो हमारा वो हो गया, नेक्स्ट डॉक्यूमेंटेशन। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। ट्रेनिंग ऑन गवर्नमेंट स्कूल, टीचर को हमें क्या क्या ट्रेनिंग देना है। नंबर टू डॉक्यूमेंटेशन, डॉक्यूमेंटेशन में क्या करना है हमें, जितने भी डॉक्यूमेंट्स है आप कोशिश कीजिएगा कि अपने बच्चों का टीचर ही बनाए। मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ कि डॉक्यूमेंट दो तरह के होते हैं, एक डॉक्यूमेंट कैसा होता है जो कि आपको लाइफ टाइम में सिर्फ एक ही बार बनाना होता है, जैसे आधार कार्ड, जैसे डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये सब लाइफ में एक ही बार बनता है। हर बार एवरी ईयर क्या रिन्यू करते हैं हम लोग, सिर्फ इनकम सर्टिफिकेट। तो एवरी इंडिविजुअल स्टूडेंट्स का आप क्या कीजिए कि एक फाइल बना दीजिए, स्कॉलरशिप फाइल, जिसमें सारे डॉक्यूमेंट हो उनके, और हर साल हम इनकम सर्टिफिकेट बनाएंगे। वो भी कैसे बनाएंगे, आपके पास राइट्स हैं, आप जाइए एक बार सिर्फ फोन कीजिए अपने किसी भी जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर है या फिर जो लोग आधार कार्ड बनाते हैं, वहां चले जाइए अपने स्कूल में एक कैंप लगवा लीजिए, वहां से एक ऑफिसर आएगा सारे क्लास का, एक दिन में इनकम सर्टिफिकेट बनाकर चला जाएगा वो, दैट टू ओनली एट 38 रुपीज 40 रुपीज, डिफरेंट स्टेट डिफरेंट फीस है। उसके बाद मोटिवेटिंग द स्टूडेंट टू गेट स्कॉलरशिप, अभी ये बहुत जरूरी है। हमारे टीचर्स में प्रॉब्लम क्या है, हम टीचर्स सिर्फ पढ़ाते हैं, बच्चों को मोटिवेट नहीं करते हैं। टीचर्स के लिए एक छोटा सा मेरे लिए रिक्वेस्ट है कि बीइंग अ टीचर, अगर आप एक घंटे का क्लास है तो आप 50 मिनट 50 मिनट से पढ़ाइए, बट कम से कम 10 मिनट बच्चों को मोटिवेट कीजिए कि लाइफ में क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, स्कॉलरशिप क्या है, ईच एंड एवरीथिंग। आप यकीन मानिए बच्चों पर बहुत अच्छा असर पड़ता है। दूसरी बात, जो बच्चों ने फॉर्म फिल किया है उनका ID और पासवर्ड को कैसे सेफ रखना है, ये टीचर जो है वो ट्रेनिंग देंगे बच्चों को कि कैसे ID और पासवर्ड सेफ रखना। हम टीचर को ट्रेनिंग देंगे और टीचर बच्चों को ट्रेनिंग देंगे कि हर साल क्योंकि रिन्यू करवाना होगा तो सेम ID और पासवर्ड को कहाँ सेफ रखना है, डॉक्यूमेंट कैसे सेफ रखना है, क्योंकि स्कॉलरशिप ऐसा नहीं है कि आपने एक बार अप्लाई किया और हो गया। अगर आपने स्टैंडर्ड 6 में अप्लाई किया तो 6 से लेकर के PhD तक हर साल आप इसको अप्लाई करते जाएंगे हर साल, और हर साल सिर्फ रिन्यू करवाना है आपको। और एक बार जिसको स्कॉलरशिप मिल गया बस उसे और कुछ नहीं करना है, एवरी ईयर सिर्फ रिन्यू करते रहना है डॉक्यूमेंट्स के साथ, और अपना मार्क्स को जो है 50% से अबव रखना है, दैट्स इट। ओके, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, ये लास्ट है फिर हम खत्म करेंगे। तो अभी स्टूडेंट को कैसे इन्फॉर्म करना है, जरा मैं उस पर डिस्कस कर लेता हूँ। सबसे पहले क्या करना है आपको कि हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स लिए बट टीचर्स भी जो है हर स्टूडेंट को 40-40 मिनट 30-30 मिनट स्टूडेंट्स को हर बार मैसेज दे ये आसान नहीं है, इसलिए हमने MoMA के स्पेसिफिकली 3 वीडियोस बनाए हैं। एक वीडियो MoMA स्कॉलरशिप है क्या, दूसरा वीडियो में ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरते हैं, और तीसरा वीडियो ये है क्या क्या मिस्टेक्स हमने नहीं करना चाहिए वरना हमारा स्कॉलरशिप रिजेक्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या करें, जितने भी स्कूल्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो टीचर्स हमसे ट्रेनिंग लें, लेने के बाद जो हम आपको वीडियो शेयर करेंगे वो वीडियो एवरी इंडिविजुअल स्टूडेंट तक शेयर करना है। वो वीडियो जब स्टूडेंट्स के पास जाएगा तो आपका जो काम है, आपका जो प्रेशर है 50% रिड्यूस हो जाएगा। आपको हर बार बच्चों को बताने की जरूरत नहीं है, आप बच्चों को सिर्फ बोलिएगा वीडियोस देख लो, एक बार दो बार तीन बार वीडियोस देखो, जितनी बार वीडियोस देखेंगे बच्चों का डाउट उतना क्लियर होगा। उसके बाद भी अगर उन्हें कोई डाउट होता है
करेंगे, और टीचर को जब कोई डाउट होगा तो एमपीयू कनेक्ट करेगी, हमें कनेक्ट करेगी। ओके, नेक्स्ट थिंग हमारा यूट्यूब चैनल है, देखिए आप दिया हुआ है हमारा दो दो नंबर है, मैं ये दो नंबर हमने प्रॉपर असाइन किया हुआ है सिर्फ और सिर्फ स्कॉलरशिप के लिए, एंड दैट टू सिर्फ मोमा के लिए। 5,200 करोड़ का बजट है, हम चाहे थोड़ा मेहनत करें तो हम इस बजट को 5,000 से 10,000 करोड़ आराम से कर सकते हैं। हमें क्या करना होगा, सिर्फ नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स बढ़ाने होंगे, इतना भी हमने कर दिया ना तो ये हमें, ये हमारे लिए बहुत अच्छा होगा, हमारे बच्चों के लिए, स्कॉलरशिप के लिए, इनफैक्ट हमारे स्कूल्स के लिए बहुत अच्छा होगा। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। फाइन, स्लाइड सर ओवर आ गए। तो अभी हमें क्या करना है कि ये सारी चीजों को ध्यान में रखना है, जो भी हमने बताया उसको करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को, प्रोसीजर को फॉलो करना है, और अपने मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चों तक, स्टूडेंट तक पहुंचना है इस स्कीम को लेकर के, उनको इनकरेज करना है, और हाँ उनको इनकरेज करने के बाद उनके फॉर्म को भी भरने में हेल्प करना है। और आपको इस प्रोसेस में जो भी डाउट आए, एएमपी की टीम आपके साथ बिल्कुल खड़ी है, मैं खड़ा हूँ, हमारी पूरी टीम खड़ी है, तो आप बिल्कुल प्रोसेस में स्टार्ट हो जाइए, और अपने डाउट्स के साथ, सेशन के साथ हमारा क्वेश्चन आंसर शुरू हो रहा है। ओवर टू यू। खैर अशरफ भाई, तो आपने बहुत बढ़िया तरीके से समझा दिया सब कुछ। अब जिनको सवाल पूछने हैं आप प्लीज Q&A सेक्शन में टाइप कीजिए, हर सवाल का जवाब आपको मिलेगा उसी ऑर्डर में जिस ऑर्डर से मैं टाइप हुआ हूँ। तो सबसे पहला सवाल जो है समीम वासिम भाई वहोरा से है। आप जरा ये प्रेजेंटेशन, एक्सक्यूज मी, प्रेजेंटेशन जरा से इसको हटा दीजिए, अभी शायद मेरी वीडियो आ जाए। चलिए मैं सवाल शुरू करता हूँ। हाउ टू चेंज इन रिन्यूअल फॉर्म, मेरे ख्याल से वो कह रहे हैं कि डेटा को चेंज करना हो रिन्यूअल फॉर्म में तो कैसे करें। रिन्यूअल फॉर्म में डेटा को कैसे चेंज करेंगे, वेरी गुड। स्कॉलरशिप दो पार्ट में डिवाइडेड है, पहला पार्ट हमारा कैसा है कि उस पार्ट में आपको रजिस्टर करना है, दूसरा पार्ट में कैसा है कि दूसरे पार्ट में आपको अप्लाई करना है। तो जो अप्लाई करने वाला पार्ट होता है उसको आप हमेशा से जो है चेंज कर सकते हैं रिन्यूअल पार्ट में, लेकिन जो आपने रजिस्ट्रेशन में जो नंबर डाला है वो चेंज नहीं होता है। उसके लिए आपको जो प्रॉपर अपने एप्लीकेशन में डिफेक्ट करना पड़ेगा, प्रोफाइल डिलीट करना पड़ेगा और फिर से अप्लाई करना पड़ेगा। जज़ाकअल्लाह खैर। दूसरा सवाल ये है आदिला मोमिन से। सलाम वालेकुम सर मैम, आई वांट टू आस्क स्कॉलरशिप कब होगी। मेरे ख्याल से वो पूछ रही है कब विंडो ओपन होगा। स्कॉलरशिप का विंडो ऑलरेडी ओपन हो चुका है, ये 18th of August से स्टार्ट है, लास्ट डेट इसका है 15th November फॉर प्री मैट्रिक एंड 30th November फॉर पोस्ट मैट्रिक एंड मेरिट कम मींस। तो जितना जल्दी हो सके अप्लाई कीजिए, आपको ओपन हो चुका है ये जी। और आदिला मोमिन पूछ रहे आई वांट टू आस्क स्कॉलरशिप, वो तो हो गया। समीम भाई दोबारा पूछ रहे थे व्हाई नॉट गेट ऑल स्टूडेंट स्कॉलरशिप, व्हाई नॉट टू गेट ऑल स्टूडेंट स्कॉलरशिप। सी गवर्नमेंट ने ये अभी कह रखा है के we will provide scholarship to 1 lakh students, right? So 1 lakh is again a very big number. It's about minority, only 2 crore or 3 crore minorities study in some different schools or colleges are eligible for this scheme. So if government is providing 1 crore, it's a good number. ठीक है। और डॉक्टर सैयदा नाहिद रियाज पूछ रही है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम के लिए क्या लिखना चाहिए फॉर्म में। अगेन वी हैव 3 schemes, प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक एंड मेरिट कम मींस। तो आपको वहां पर पोस्ट मैट्रिक को ही सिलेक्ट करना है। शबाना परवीन ये पूछ रही है सर मेरी सिस्टर ने लास्ट ईयर सबमिट किया था स्कॉलरशिप फॉर्म, उसकी फीस 93,700 पर ईयर है बट स्कॉलरशिप 6,000 है, ऐसा क्यों प्राइवेट यूनिवर्सिटी से। उनका कोर्स क्या है,
उनका बी फार्म कर रही है, बी फार्मा कर रही है। बी फार्मा में उन्होंने लास्ट ईयर एक गलती कर गई, उनको डालना चाहिए था मेरिट का मींस, पर उन्होंने डाल दिया है पोस्ट मैट्रिक, तो पोस्ट मैट्रिक के वजह 6,000 रुपीज आया। अगर वो मेरिट का मींस डालती तो कम से कम 30,000 रुपीज आता। ये छोटे छोटे मिस्टेक्स है जिन्हें हमें ट्रेनिंग के थ्रू ही लेना है, कवर करना है इन सब चीजों को, क्योंकि बच्चों को पता नहीं होता है, छोटा सा मिस्टेक करते हैं और उनको 4 साल तक का इश्यू होता है। और उन्होंने एमसीए में जाकर प्री मैट्रिक डाल दिया। सॉरी, यस यस प्लीज। और अब्दुल हलीम साहब आपका नंबर पूछ रहे थे, जो चैट बॉक्स में टाइप कर दिया है वहां से आप ले लें। रोजिया पठान भी वही पूछ रही थी, ये तो रिपीट है। और गैलेक्सी M21 कह रहे हैं, प्लीज आप एक बार इनकम सर्टिफिकेट के बारे में एक्सप्लेन करें। यस ठीक है सर। इनकम सर्टिफिकेट जिसे महाराष्ट्र में उत्पन्न का दाखला भी कहते हैं, ये इनकम सर्टिफिकेट ये बताता है कि आपका पूरे फैमिली का एनुअल इनकम कितना है। तो ये एनुअल इनकम डिपेंड करता है कि आप बिजनेस कर रहे हैं, आप जॉब कर रहे हैं, आपका सैलरी कितना आ रहा है। तो जिन लोगों का बिजनेस है, जो लोग अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है, उन लोगों के लिए ये बताना बहुत आसान होता है कि उनका इनकम कितना है। पर जो लोग ऑर्गेनाइज सेक्टर में ऑलरेडी है, जिनका 8 लाख 10 लाख का पैकेज है, तो उन लोगों के लिए थोड़ा मुश्किल होता है ये बताना। तो इनकम सर्टिफिकेट ऑब्वियसली बनाना आपको कॉम्पिटिटिव अथॉरिटीज है, और आजकल इनकम सर्टिफिकेट ऑनलाइन भी बन रहा है। तो ऑनलाइन में आप जाइए, हर स्टेट का उमर भाई के पास एक डॉक्यूमेंट है जिन्होंने उन्होंने बहुत अच्छा काम कर रखा है। हर डॉक्यूमेंट हर स्टेट का अलग अलग वेबसाइट है, वहां पर जाइए, अप्लाई कीजिए। एक फीस पे करना होता है 20,000 रुपीज 30 रुपीज, कहीं का 40 है, कहीं का 45 है, उसको अप्लाई कीजिए, आराम से इनकम सर्टिफिकेट बनता है। अच्छा, ये शबनम शेख पूछ रही है, सर हाउ टू रिन्यू एप्लीकेशन। वो एप्लीकेशन रिन्यू करना चाह रही है। सुनाई दे रहा है आपको अशरफ भाई? हेलो, देयर इज सम नेटवर्क इशू आई गेस, मुझे आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही। अभी आ रही है मेरी आवाज? आ रही है जी? हाँ अभी आ रही है, बताइए। ओके, शबनम शेख पूछ रही है, सर हाउ टू रिन्यू एप्लीकेशन। How to renew application? Very good. See, application renewal में और new application में एक लोग conceptual problem होता है, मैं आपको समझा रहा हूँ अच्छे से। देखिए, अगर आपने scholarship को apply किया और आपको scholarship नहीं मिला, तो अभी आप government के scholarship scheme में selected नहीं हुए हैं, तो यहाँ पर आपको renew नहीं करवाना है। Renew करवाने के लिए अगर आपको एक बार भी scholarship मिल गया, That means, अब आप सिलेक्टेड हो गए गवर्नमेंट के स्कीम्स के लिए। फिर जहां पर आपका अप्लाई का ऑप्शन आता है, वही नीचे में टैब में आता है रिन्यूअल। तो जिन लोगों को स्कॉलरशिप एक बार भी मिल गया है, आप लोगों को रिन्यूअल पे क्लिक करना है एंड अगेन सेम प्रोसेस अप्लाई करना, जैसे आपका डॉक्यूमेंट अपलोड करना, फॉर्म भरना। लेकिन जिनको एक बार स्कॉलरशिप मिल गया है, वही जो है रिन्यूअल पे अप्लाई कर सकते हैं, वरना आपको हर साल फ्रेश ही अप्लाई करना पड़ेगा। सब पार्टिसिपेंट्स को बता दूं कि भाई आप अपने सवाल जो है Q&A में पूछें, चैट बॉक्स में पूछेंगे तो फिर मिस हो जाएंगे। आतिया नाज पूछ रही है, सर आई एम अ टीचर, हम अपने स्कूल के स्टूडेंट्स को फॉर्म किस तरह फिल करवा सकते हैं, स्कूल इज जूनियर हाई स्कूल। हाँ, आप फॉर्म फिल करवाना बहुत आसान है। आप क्या कीजिए कि आप हर एक 50 स्टूडेंट्स के ऊपर एक टीचर असाइन कीजिए, 50 या 40 पर एक टीचर असाइन कीजिए। उन टीचर्स को मिलाकर सारे जो, अगर से 400 स्टूडेंट्स है तो 10 टीचर्स होंगे, उन टीचर्स के ऊपर एक आप INO असाइन कीजिए, इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर, एक टीचर जो उन सब टीचर्स को देखेंगे। वो टीचर्स हमें कनेक्ट कीजिए INO को, हम INO गाइड करेंगे, INO टीचर्स को गाइड करेंगे। टीचर्स जो है बच्चों का ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे। MoMA का ऑनलाइन फॉर्म फिल करना बहुत ही आसान है, जैसे कि फेसबुक में, ट्विटर में जैसे हम अकाउंट बनवाते हैं, वैसे ही अकाउंट बनाना होता है और वैसे ही डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होता है। मैंने एक बहुत ही अच्छा सा वीडियो बनाया है, उस वीडियो को देखकर कई 100 स्कूल्स जो है, 100 स्कूल्स जो है, उन्होंने आराम से फॉर्म भरा और उनको स्कॉलरशिप मिला है। तो आपका जो डाउट है, आप कोशिश कीजिए कि पहले बच्चों तक पहुंचाएं सारे वीडियोस को, प्रोसेस को, फिर टीचर्स तक, टीचर्स से INO, INO से फिर हम। एक चैनल फॉलो कीजिए आप,
अगर हमारा गाइडेंस होगा तो इंशाल्लाह मैक्सिमम बच्चों को स्कॉलरशिप मिलेगा और वो लोग का एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होगा। ये सारा प्रोसेस तो ऑनलाइन है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हमने दे रखा है। अबुल हसन साहब वादा कर रहे हैं कि इंशाल्लाह वी विल वर्क फॉर दिस एज एन इनिशिएटिव इन कानपुर, इफ फील एनी डिफिकल्टी देन शैल कांटेक्ट यू ऑल। जज़ाकअल्लाह खैर अबुल हसन सर। शबाना परवीन कह रही है ओके सर, क्या अब इस ईयर में अब हम फिल कर सकते हैं मेरिट कम मीन स्कॉलरशिप फॉर्म? किस ईयर में? आप जिस ईयर में एक स्टूडेंट हो आप उस ईयर में मेरिट कम मीन फिल कर सकते हैं। मतलब अगर आप फोर्थ ईयर में हैं अभी तो आप इस साल फिल कर सकते हैं इंजीनियरिंग का, थर्ड ईयर में है तो भी फिल कर सकते हैं, इसका कोई ईयर नहीं है, आप किसी भी ईयर में फिल कर सकते हैं। सेट आपने चार साल का इंजीनियरिंग ज्वाइन किया, तीन साल आपने अप्लाई नहीं किया, तो आप फोर्थ ईयर में भी फिल कर सकते हैं। शबनम शेख पूछ रही है इज इट नेसेसरी टू अपलोड डोमिसाइल एंड अदर डॉक्यूमेंट्स फॉर प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप? फॉर प्री मैट्रिक इट इज नॉट नेसेसरी, बट आपको सारे डॉक्यूमेंट्स का एक सेट बनाकर अपने स्कूल का जो INO है उसे सबमिट करना पड़ेगा। You have to make a set of all documents and submit to the INO. इसाम वसीम भाई वही सवाल पूछ रहे हैं सर, अपलोडेड ऑल डॉक्यूमेंट्स कंपलसरी वो जनरल तौर से? यस यस, अपलोडिंग ऑल डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स अपलोडिंग मैं आपको कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। गवर्नमेंट क्या कहती है कि अगर आप प्री मैट्रिक हो तो प्री मैट्रिक के लिए कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जरूरत नहीं है, वो जो सारे सेट्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स हैं उसका एक सेट बनाकर अपने INO को दे देना है। पोस्ट मैट्रिक में गवर्नमेंट ये कहती है कि अगर आपका स्कॉलरशिप अमाउंट 50,000 से ज्यादा है तो ही अपलोड करना है, ऐसा गवर्नमेंट कहती है। बट हम ये सजेस्ट करते हैं कि अगर आप पोस्ट मैट्रिक में या फिर मेरिट का मीन्स में है तो अपने डॉक्यूमेंट्स को ऑनलाइन अपलोड कर लीजिए, अच्छा रहेगा। उसमें बहुत सारे लोग प्रॉब्लम क्या आती है कि डॉक्यूमेंट का साइज जो एक्सेप्ट नहीं करता है तो उसको छोटा साइज करना पड़ता है। आप उन डॉक्यूमेंट्स को अगर व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड करेंगे तो अपने आप साइज छोटा हो जाता है वो, तो आप क्या कीजिए व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड कीजिए या फिर बहुत सारे साइट्स आते हैं वहां पे फॉरवर्ड कीजिए आप, तो अगर आपका इमेज MB में होगा GB में होगा वो तुरंत KB में कन्वर्ट हो जाता है। तो आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है अगर आप पोस्ट मैट्रिक हो या फिर मेरिट का मीन्स हो, क्योंकि बहुत सारे एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाते हैं इसी बात पर कि लोग डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करते हैं, थोड़ा कंफ्यूजन है इसी पर। आपको अपलोड करना है पोस्ट मैट्रिक एंड मेरिट का मीन्स में, प्री मैट्रिक में मत कीजिएगा, कोई जरूरत नहीं है। बट वन मोर थिंग, इसका ये मतलब नहीं है कि अगर आपने ऑनलाइन अपलोड कर दिया तो जो सेट ऑफ डॉक्यूमेंट जो है वो आपको अपने कॉलेज या स्कूल में सबमिट नहीं करना है, आपको कॉलेज में और स्कूल में भी जाके सबमिट करना है, क्योंकि ये प्रोसेस तो गवर्नमेंट कहती है जी। इरफान मेघानी साहब कह रहे हैं सर प्लीज शेयर योर ईमेल आईडी, आई नीड योर हेल्प टू कंडक्ट सिमिलर सेशन विद म्युनिसिपल स्कूल्स, थैंक्स। हमारा जी AMP का हॉटलाइन का ईमेल दिया है उमर भाई ने, आप वहीं पे लिख दें तो इंशाल्लाह हम अशरफ भाई को बता देंगे इंशाल्लाह। AMP अभी बहुत सारे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रही है तो मैं इंशाल्लाह अभी हर टीम में उनका हूँ और मैं अवेलेबल हूँ मैं, तो आप AMP की टीम से कनेक्ट कीजिए, जिस तरह प्रोग्राम करना हम लोग जरूर करेंगे। हमारा हॉटलाइन का ईमेल जो दिया है चैट बॉक्स में दिया है। शाकिरा कह रही है अस्सलाम वालेकुम ब्रदर, माय डॉटर इज डूइंग फर्स्ट ईयर BSc फिजिशियन असिस्टेंट कोर्स, आई हैव टू अप्लाई फॉर पोस्ट मैट्रिक स्कीम और मेरिट कम स्कॉलरशिप? BSc पोस्ट मैट्रिक स्कीम जी। रफत फारूकी पूछ रहे हैं if a student applied for admission but her candidature is still not confirmed, can she apply for the scholarship? Again repeat sir ye basically inhone I'm so sorry I just need a moment, only 30 seconds please, huh? Something yeah. There only 30 seconds to dobara main sabse ye kahunga ki bhai aap jo aapke sawal hain प्लीज टाइप Q&A में टाइप कीजिएगा, वहां आसानी होती है सवालों का जवाब देना, वरना चैट में होगा तो ढूंढना थोड़ा मुश्किल है। अशरफ भाई वो दोबारा मैं ये रिपीट करता हूँ, इफ अ स्टूडेंट हैज अप्लाइड फॉर एडमिशन, इन्होंने एडमिट कर लिया है बट हर कैंडिडेचर इज नॉट कंफर्म, कैन शी अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप? नो
Why? Because there is an important document that is fee receipt. If you don't have fee receipt, you won't be able to apply for any kind of scholarship. Not only MoMA, any scholarship. So you'll have to wait till your admission is confirmed and till you pay your fees. Because fee receipt is an important document over here. ये तो शबाना पर भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वो इन्फॉर्मेशन जो आप पूछ रहे थे दे रही थी टू ईयर वो कर रही है बी फार्मा जो जिसका जवाब आपने दे दिया वो 90,000 जिनकी फीस है ना वो एग्जैक्टली उनको 90,000 वालों को मैं सजेस्ट करूंगा थोड़ा सा ये अगर 90,000 है तो आप क्या कीजिए इस बार अपने एप्लीकेशन को डिलीट करके फ्रेश अप्लाई कीजिए फ्रेश अप्लाई करने के बाद या फिर अपने एप्लीकेशन को डिफॉल्ट करके आप पोस्ट मैट्रिक के जगह मेरिट का मींस डालिए नंबर वन नंबर टू अगेन फीस बहुत ज्यादा है तो आप एएमपी के टीम के साथ जुड़िए बहुत सारे कॉर्पोरेट्स के भी स्कॉलरशिप से जिसको अप्लाई करते हैं तो शायद आपको आपके एजुकेशन में काफी है। अच्छा रेडमी 9 पावर पूछ रहे कैन मदरसा स्टूडेंट्स गेट स्कॉलरशिप आई मीन सानिया फकानिया स्टूडेंट्स Yes, if they have a proper DIAS number. कुछ मदरसा registered होते हैं अगर वो registered हैं Society Act में और उनके पास DIAS number है तो they can apply. But again, जरूरी है कि उस मदरसा में fees होना चाहिए जो मदरसा free में है वो लोग apply नहीं कर सकते फ्री सिटी इज important document हो गई है और आयशा खातून पूछ रही है इंस्टीट्यूट चेंज करने पर एप्लीकेशन रिन्यू करेंगे या फ्रेश में अप्लाई करेंगे इंस्टीट्यूट चेंज करने पर इंफॉर्मेशन सिर्फ अपडेट करना है या फ्रेश एप्लीकेशन करना है नहीं नहीं अगर इंस्टीट्यूट आप चेंज कर रहे हो मींस आपने 12th पास कर दूसरे कॉलेज में चले गए तो आपको सिर्फ रीअप्लाई करना होगा क्योंकि वहां पर आपके मेरे ख्याल से ये शायद पूछ रही है कि एक स्कूल में अभी बच्ची पढ़ रही है वो एक स्कूल से दूसरी स्कूल जा रही है मतलब 8th से 9th दूसरी स्कूल जा रही है तो क्या करना है कुछ भी नहीं मैंने वही कहा कि 8th से 9th पे जा रही है तो कुछ भी नहीं करना उनको उस स्कूल का आपको लास्ट ईयर का मार्कशीट सिर्फ शो करना है और फॉर्म को सेम भरना है स्कूल का नाम चेंज करना है दैट्स इट मतलब जो आप अप्लाई करेंगे वहां पर स्कूल का नाम चेंज करना होगा तो आपको ऑप्शन रहेगा प्रीवियस स्कूल करंट स्कूल का ऑप्शन होता है आप करेंटली जहां पर है शबनम शेख पूछ रही है सर कैसे पता चलेगा कि प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप मिली है या नहीं लास्ट ईयर भरी थी हमने वेरी गुड जब आप स्कॉलरशिप को अप्लाई करते हैं तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि मैंने अप्लाई कर दिया अब तो पैसे या तो आ जाएंगे या तो नहीं आएंगे हमें इससे जरा आगे सोचना है जब आप अप्लाई करोगे तो यू विल प्रोवाइडेड द यूजर आईडी एंड पासवर्ड आपको रेगुलरली उस यूजर आईडी और पासवर्ड पे नजर रखना है अपना जब आप एप्लीकेशन देखोगे तो राइट साइड में स्टेटस है आपको स्टेटस को चेक करते रहना है क्योंकि क्या होता है कभी कभी आपके बैंक में प्रॉब्लम आता है तो बैंक में जब प्रॉब्लम आता है तो वो लोग आपको मैसेज करते हैं स्टेटस में कि आपके बैंक में ये इशू है आप इमिडिएटली जाइए और जा करके इसको ठीक करवाइए ये लास्ट डेट है अगर आपने उस डेट को मिस कर दिया तो स्कॉलरशिप कैंसिल हो गया आपका तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप रेगुलर चेक करते रहें रेगुलर फॉलोअप करते रहें कि आपका स्टेटस अभी कहाँ है क्या रिजेक्शन हो रहा है अगर मान लीजिए आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट भी हो गया तो आप इमिडिएटली उस एप्लीकेशन को कैंसिल कीजिए फिर से अप्लाई कीजिए क्योंकि रिजेक्शन के लोग रीजन बताएंगे कि आपका एप्लीकेशन किस वजह से रिजेक्ट हुआ है आप उसको ठीक कर सकते हो तो वो जो सेक्शन है आपका जिसमें बताता है कि आपका स्टेटस क्या है हमेशा चेक करते रहना है And that's why it is very important to keep your user ID and password safe. अच्छा ये regular मतलब daily check करें या तीन दिन चार दिन हफ्ते में संडे संडे भी कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है अच्छा हफ्ते में दिन भी सेंड कर सकते हैं जी और else आपके पास मैसेज भी आता है अगर आप मोबाइल नंबर आधार से लिंक्ड है तो हर एक चीज का that your application has been approved at school level at district level मोमा लेवल ये सारे मैसेज भी आपको आते हैं बट फिर भी 15 दिन एक हफ्ते में एक बार चेक करते रहना अच्छा हैबिट अच्छा तो हर कदम पे मैसेजेस आते रहे एग्जैक्टली शिफा परवीन अंसारी पूछ रही है अप्लाई के लिए कहाँ कांटेक्ट करना गवर्नमेंट के साइट से मैंने कहा कि जिन लोगों को वो वीडियो चाहिए ना मैंने अपना नंबर दे रखा है
मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, 9921621989। आप मुझे सिर्फ उसमें एक अपना नाम या फिर स्कॉलरशिप भी टाइप कीजिएगा तो मैं आपको वो तीनों वीडियोस दे दूंगा जिसमें स्टेप बाय स्टेप मुझे लगता है कि उस वीडियो से 95-99% क्योरी सॉल्व हो जाती है। हमने इसीलिए बनाया है और बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन ऑल ओवर इंडिया से उन क्वेश्चन को लिया है हमने, उस पर रिसर्च किया है और फिर जाकर वीडियोज बनाए, ताकि अगर हम ना भी रहे अगर हमारे वीडियोज ना भी रहे तो वो वीडियो तो हेल्प कर सके, तो आपको वो हेल्प करेगा इंशाल्लाह जरूर। आप स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस कहाँ जाना, कैसे जाना, क्या गलतियां नहीं करनी है, क्या क्या प्रोसेस अप्लाई करनी है, एवरीथिंग गिवन एंड आई शेयर टू एवरीवन इंशाल्लाह। वैसे अशरफ भाई का नंबर जो है चैट बॉक्स में टाइप कर दिया गया है, आप लोग वहां से ले लें। अच्छा, जुबेदा खान कह रही है, आई एम अ जूनियर कॉलेज टीचर, लास्ट ईयर ऑल्सो आई हैव टेकन द इनिशिएटिव फॉर अराउंड 200 स्टूडेंट्स माशाल्लाह फ्रॉम दक्कन लाइब्रेरी बट नॉट गॉट एनी रेस्पॉन्स, बट वी विल इंशाल्लाह कनेक्ट टू यू फॉर मोर डिटेल्स। बस वो कह रही है कि वो आपसे नहीं, पिछले साल उन्होंने 200 स्टूडेंट्स का किया था, कोई रेस्पॉन्स नहीं मिला, इंशाल्लाह इस बार आपसे वो कनेक्ट करेंगी आपसे मशवरा करने के लिए खत्म हो गए। मैं एक नजर इस पे लगा लूं, चैट बॉक्स पे शायद किसी ने ये नहीं भेजा, ये था कि ये वीडियो ऑफलाइन वीडियो प्रेजेंटेशन मिलेगा कि नहीं। इंशाल्लाह आपको मिलेगा, हम लोग अपने एएमपी वेबसाइट पे अपलोड करेंगे और शेयर करेंगे। मेरे ख्याल से अशरफ भाई भी जो है अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करते हैं, आपको लिंक दे दिया जाएगा इंशाल्लाह। ओके, कैन आई गेट दिस प्रेजेंटेशन, फ्रॉम वेयर वी विल गेट द लिंक, सब भेजा जाएगा। अच्छा, ये रफत साहबा पूछ रही थी कि अशरफ भाई, एज एन एएमपी रिप्रेजेंटेटिव हाउ कैन वी अप्लाई फॉर स्टूडेंट ऑन हर हिज बिहाफ। Question not clear to me actually. Okay, how can we apply for the student on her behalf? Student के behalf में, right? Behalf पे हम apply कर सकते हैं क्या? या कर सकते हैं तो कैसे? I'm coming to this question. AMP में उमर फारूक भाई हैं और हमारी टीम है एक, हमने एक मीटिंग लिया था कि बच्चों का कैसे फॉर्म भरे, तो वहां हमने क्या सोचा है ना कि जितने बच्चे AMP में रजिस्टर्ड कर रहे हैं और हम चाहेंगे कि आप अपने बच्चों को बोलिए कि एएमपी के जो साइट है जो गूगल फॉर्म है रजिस्टर कीजिए, तो यहाँ हमने क्या सोचा है कि जितने बच्चे हमारे पास आ रहे हैं उनको पहले हम हेल्प करेंगे, इनकरेज करेंगे गवर्नमेंट के स्कीम्स लेने को, उसमें जो भी फॉर्म भरना है जैसा हेल्प करना हमें एएमपी की टीम पूरी तरह से हेल्प करेगी। दूसरी बात, जो बच्चे फिर भी बच जाएंगे तो वी हैव अदर ऑप्शन लाइक कॉर्पोरेट, बहुत सारे कॉर्पोरेट के स्कीम्स हैं वहां भी अप्लाई कर सकते हैं, स्टेट के स्कीम्स है, तो एक प्लेटफॉर्म है जहां हम लोग एक साथ 4-5-10 स्कॉलरशिप को अप्लाई कर सकते हैं और 10 में से 2-3 आराम से मिलता है। मेरे 5 साल के करियर में मैंने देखा है कि लोगों ने 5-5 स्कॉलरशिप अप्लाई लिया है, अप्लाई छोड़ दीजिए पता नहीं कितना किया होगा, बस 5 स्कॉलरशिप 6-6 स्कॉलरशिप लोगों ने रिसीव किया है, तो ये पॉसिबल है अगर हम ज्यादा स्कॉलरशिप अप्लाई करें। अगेन डिपेंड करता है आपका फीस कितना है, उसके अकॉर्डिंग 1.5 लाख फीस है, अगर कहीं से 30,000 रुपीज आ रहा है तो ही इज एलिजिबल टू अप्लाई फॉर मोर स्कॉलरशिप, और इसमें एएमपी की टीम बहुत मदद कर सकती है। डेटा है, हम डेटा को अरेंज कर सकते हैं, डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं, डेटा को हेल्प कर सकते हैं, प्रोसेस कर सकते हैं। एएमपी की टीम में फॉर्म भरने से ये एक बेनिफिट मिलने वाला है आपको। जैन साहब कह रहे हैं, I am working on it and facing the same problems. Most of the schools are uncooperative. Schools को कैसे मोटिवेट करना है? रेगुलर सेमिनार वेबिनार, एक्चुअली कोरोना ने काफी मोटिवेट किया है बट स्टिल सारे स्कूल मोटिवेट नहीं हुए हैं। अभी कोरोना में कई सारे स्कूल बंद हुए हैं, अगर ये लोग पहले से स्कॉलरशिप पे डिपेंडेंट होते हैं तो शायद उनके स्कूल को बंद करना ना पड़ता, उनको शायद फंड बाकी जगह से आ जाते, पर उनका यही एटीट्यूड के वजह से उनके स्कूल बंद हुए हैं। कोरोना ने कुछ मोटिवेट किया है इनको, उम्मीद करते हैं कि आगे भी अगर लोग मिलकर चलेंगे इस तरह से तो शायद आगे ये नौबत फेस ना करे। गवर्नमेंट का जो भी पैसा आता है, ये जो फंड है, ये फंड कहीं ना कहीं स्कूल को ही जाता है, बच्चे एक चैनल है, फीस तो स्कूल को ही जाता है,
तो आप इस तरह स्कूल को थोड़ा कन्विंस कीजिए कि गवर्नमेंट फंड में थोड़ा सा जुड़े। Redmi Power 9 का सवाल आया है, मेरे समझ के बाहर है, शायद आप समझे। सर, स्कॉलरशिप पाने के हम जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं उस स्कूल के लिए क्या जरूरी है? मेरे ख्याल से स्कूल एंडोर्स करना जरूरी है क्या? हाँ, यस यस ट्रू। स्कूल का जो नोडल ऑफिसर होता है जनरली वही जो है इसको आपके एप्लीकेशन को प्रोसीड करता है। क्या होता है, जितने भी जो नॉर्थ इंडिया के स्कूल्स है वहां पर आपस में हेट्रेड बहुत ज्यादा है। उस हेट्रेड के वजह से बहुत सारे कंप्लेंट्स हमें आते हैं कि स्कूल के जो INO है, जो नोडल ऑफिसर है, वो बच्चों के फॉर्म को प्रोसीड नहीं कर रहा है। तो हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, हम उनसे बात करते हैं, उनको समझाते हैं, कभी कभी ऑफिसर्स के फोन भी करवाने पड़ते हैं। तो अगर कोई स्कूल ऐसा कर रहा है तो आप हमें इन्फॉर्म कीजिए कि स्कूल फॉर्म को आगे नहीं बढ़ा रही है, उनकी जिम्मेदारी है। अगर वो नहीं बढ़ा रहे तो वो इलीगल प्रोसेस हो जाएगा, तो हमें उस स्कूल को बताना है। ये अगर स्कूल चाहे तो रोक सकते हैं आपके फॉर्म को, बट अगर वो रोके तो वो इलीगल होगा, हम उन पे कार्रवाई भी कर सकते हैं। हमने बहुत से स्कूल को इस तरह से मतलब रिक्वेस्ट भी किया है, डराया भी है, तो एक एक दिन में काम हो जाता है। बट ऐसे स्कूल हैं जो बच्चों को रोक कर सकते हैं कि नहीं भरने देंगे हम। इस्लाम भाई पूछ रहे हैं, एक से ज्यादा स्कॉलरशिप में अप्लाई कर सकते हैं क्या? 100%। लेकिन याद रखिएगा कि एक गवर्नमेंट एंड एन नंबर ऑफ प्राइवेट। गवर्नमेंट कोई एक ही अप्लाई कीजिएगा, प्राइवेट आप चाहे जितना अप्लाई कर सकते हैं। ये अनोनिमस है कोई, ये स्कॉलरशिप कोई भी ले सकते हैं क्या? क्या ये मेरिट बेसिस पे है? नहीं, डिपेंड करता है, हर स्कॉलरशिप का कोई ना कोई बेसिस होता है। ये स्कॉलरशिप माइनॉरिटी बेसिस पर है कि आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करना चाहिए और आपका एनुअल इनकम इतना होना चाहिए और आपका परसेंटेज 50% होना चाहिए, दैट्स इट। उसके अलावा और कोई क्राइटेरिया नहीं, इसमें कोई मेरिट नहीं है। आपका 50% से ऊपर है तो भी स्कॉलरशिप अप्लाई कर सकते हैं और उतना ही चांसेस है मिलने का जितना कि 90%। और 7 मिनट बाकी है, फिर चैट पे देखता हूँ। अगर स्कूल रजिस्टर नहीं कर रहा है तो डायरेक्ट हम फॉर्म भर सकते हैं क्या? बिल्कुल भी नहीं। आप स्कूल को प्रेशराइज कीजिए, रिक्वेस्ट कीजिए कि फॉर्म भरे। कहीं ना कहीं इससे स्कूल को ही बेनिफिट है। हमें स्कूल को ये बताना होगा कि जब हमारे पास फीस आएगा तभी मैं आपको फीस दूंगा। तो ये जरूरी है, जब अगर स्कूल नहीं चाहेगा, स्कूल रजिस्टर्ड नहीं होगा तो फिर आपको स्कॉलरशिप नहीं मिल सकता, क्योंकि ये प्रोसेस एक चैनल है जो स्कूल के थ्रू ही जाता है। इट इज फॉर स्कूल एंड कॉलेज बोथ। अच्छा, ये एक सवाल है, कैन गवर्नमेंट स्कूल स्टूडेंट्स अप्लाई फॉर MoMA? ऐसा होता है कि गवर्नमेंट स्कूल्स में फीस ही नहीं होती है? फीस नहीं है पर लोगों का आने जाने का कन्वीनियंस है, उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो आपको हॉस्टलर कन्वीनियंस है, जिसको आपको 600 रुपीज पर मंथ मिलता है, तो ओवरऑल 6,000 चला जाता है, वो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट मेडिकल सारे स्कूल अप्लाई कर सकते हैं। वन मोर थिंग, गवर्नमेंट ने 89 इंस्टीट्यूट को वेरीफाई किया है जहां पर 100% फीस माफ है। तो वो कॉलेज अगर आप जा रहे हैं, एडमिशन ले रहे हैं, वहां पर एक पूरा लिस्ट है। मैंने कहा ना, मैं आपको लिस्ट शेयर कर दूंगा। उसमें अगर आपका एडमिशन होता है तो अगर आपका फीस 1,20,000 हो, 1,40,000 हो, 1,50,000 हो, या आपका फीस 4,00,000 हो, अगर आप उस इंस्टीट्यूट से बिलोंग करते हो तो आपका 100% फीस माफ। 89 इंस्टीट्यूट ऐसे है पूरे इंडिया में। ये सवाल है, मुस्लिम माइनॉरिटी में कोई भी ले सकते हैं क्या? क्या ये BC ECAST में लेते हैं? कोई भी, सिर्फ मुस्लिम होना चाहिए। इट डजंट मैटर यू आर फ्रॉम सैयद, शेख, खान, अंसारी, व्हाटएवर, सब लोग एलिजिबल है इसके लिए, सिर्फ मुस्लिम होने चाहिए। जज़ाकअल्लाह खैर अशरफ भाई, सारे सवाल आपने जवाब दे दिए, पूरे 100% मार्क्स मिल गए आपको। अब आई विल पास इट टू उमर भाई टू थैंक एंड कंक्लूड, और दुआ मांग के कंक्लूड कर दे उमर भाई। जज़ाकअल्लाह खैर। थैंक यू सो मच खलील भाई। आई थैंक अशरफ भाई फॉर वेरी गुड एक्सप्लेनेशन। एवरी क्वेश्चन वाज आंसर्ड, ऑल क्वेरीज वर रिजॉल्वड, इवन चैलेंजेस वी फेस, एंड हाउ कैन वी मैक्सिमाइज the benefits of this scheme, how can we force government to increase the budget
so that maximum students can apply for this, because as a tax paying citizen of this country, this is our right. Nobody is doing any favor to us. So I thank all the participant teachers for asking insightful questions. I have posted some important links in the chat box. Just go through them. I mean, the WhatsApp link, we have an email helpline as well, our own web page. Plus, those who want to go for crowdfunding, I have pasted the link for indiazakat.com as well. If you want to ask anything in particular to Ashraf Bhai, you can ping him on WhatsApp. I have given my number as well. And those who want to join as a volunteer, work as a volunteer for our team, so they are also welcome. I have also given the link of Google Form. Despite this, if you have anything other than that, you can mention any specific query, you can mention in the Google Form pasted over there. So with this, I conclude that jo bhi niyat se hum kaam kar rahe with the noble intention of uplifting our community, may Allah make us successful and ho sakta hai Allah humse zyada se zyada kaam le. We are all here to put in our efforts only for the benefit of our community and to please Allah and no one else. So inshallah, we will work together and help our community in this. So I once again thank everyone. Jazakallahu khair. Okay, with this we'll complete. Anonymous attendee puch rahe hai, sir, aapka number fir se bol sakte hai, number chat mein hai, aap wahan se le lijiyega. Again, main repeat kar दे रहा हूँ, मेरे दो नंबर्स हैं, आप लोगों को आसानी होगी, मतलब अगर कोई बिजी रहा तो. इट्स 9921-621-989. आई एम रिपीटिंग 9921-621-989. और दूसरा नंबर है 9921-902-405. तो ये दो नंबर है, आप स्कॉलरशिप मोमा से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं. अगेन आप एमपी से भी जुड़िए, वहां से आपको ज्यादा अच्छा मिलेगा, मतलब डायरेक्ट कॉन्टेक्ट हमारा रहेगा वहां से भी, आप यहाँ से भी डायरेक्ट जुड़ सकते हैं. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग आए यहाँ पर. हमें सबको मिलकर अपने कम्युनिटी, अपने देश, अपने लोगों की मदद करनी है, अपने बच्चों की मदद करनी है, ताकि हम जाकर फ्यूचर में एक अच्छा इंडिया, एक अच्छा हिंदुस्तान बना सके. थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू. जज़ाकअल्लाह खैर. वी कैन क्लोज नाउ.